बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू कैटल मार्केट कराची एंड पाकिस्तान मीडिया टुडे। सुरती कैटल फार्म पे मौजूद हूँ। एक्सक्लूसिव वीडियो आपको दिखा रहा हूँ उनके बछड़ों की। ये बहुत ही प्यारी वाइट नुकरी बछड़ी है। काइंडली वीडियो लाइक कर दें, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह।